मेरे प्यारे दोस्त, मैं डॉक्टर अविनाश और आज आपको छोटे बच्चों की बीमारियों से रिलेटेड उसके उपचार आयुर्वेदिक वे में आपको बताऊंगा। और आज का जो हमारा विषय है वो है खांसी। छोटे बच्चों में जो खांसी हो जाती है, उस खांसी को आप कैसे आयुर्वेदिक वे में ठीक करेंगे। इसमें पहली विधि है कि आप अनार का छिलका आप बच्चों को चूसने के लिए दें, या पानी में अनार के छिलके को भिगो करके बच्चों को पिलाने से खांसी में बहुत लाभ मिलेगी। दूसरा जो उपचार है वो है आपकी कि आप काली मिर्च, हल्दी और गरम दूध इनके साथ पिलाने से खांसी जो है वो पूरी तरह से नष्ट हो जाती है। जो अगली विधि है वो है पुराने घी में कपूर मिला करके, जो घी पुरानी हो, 1-2 साल पुरानी घी हो, उसमें आप कपूर मिला करके बच्चों की छाती पर आप मलिए। इससे सर्दी खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। और अगला और आखिरी जो आयुर्वेदिक उपचार है वो है आप तुलसी और अदरक का रस शहद में मिला करके बच्चों को देने से खांसी में आसातीत आपको लाभ होता है। तो आज हमने आपको बताया कि बच्चों की खांसी का आयुर्वेदिक उपचार आप कैसे करेंगे।